अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सारे भरा ठीक ठाक हो, सो खैर मेरा अल्लाह का शुक्र हो सी। सुनाओ क्या हाल चाल है। अच्छा यार, मैं एक यूट्यूब का चैनल बनाया MK नियाजी गोट फार्म के ना, तो इसे तो यार लाइक सबसक्राइब करो। नवा बनाया ते थोड़े भरावां दी दोस्तां दी प्यार मुहब्बत की ज़रूरत है। बाकी उम्मीद है इंशाल्लाह नवी वीडियो पेंदे रसा नाल ते थोड़े भरावां दी प्यार मुहब्बत की ज़रूरत है। बाकी लाइक करो ते सब्सक्राइब करो ते अन्नी पा दियो अन्नी।